एक दो तीन खींचो। अरे भगवान, अरे भगवान, अरे मारे। हाँ आओ ये बैठो, नीचे बैठो। नहीं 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 कोई नहीं, उधर से भी नीचे बैठ जाओ। अमन डाल दे पैर। अब है ना ओटे हाथ लगाओ, देखो वो कितना खाटू चल रहा है। वो एक कंधों अंदर घुस गए हैं वो बराबर कोने हैं वो आप लोगों। अब है ना थे नीचे बैठो, थे भी ना जानो भैया खींचे ना यार, थे भी हाथ पर खींचो खींचो। हाँ खींचो नीचे चला जाओ। कपड़ा पकड़ो, पकड़ लो हाँ हाथ पकड़ो। ओ भगवान सबका खींचो खींचो लगाओ छोड़ो छोड़ो। अरे मर जाओ नहीं, अरे उनको रहा कर जट को मार लो, सांस ले लो। अरे भाई खाली यार बोला ऐसा तारनो जट को मार। अरे आंटो भी गड़ी देखो। खाली यार गूगल वो खुला है, थोड़ा सा इसको हम लोग हाँ खींचो। हाँ एक दो तीन खींचो। अरे भगवान, अरे भगवान, अरे मारे। बस ये आगे ये इनका शोल्डर निकल गया था, डिसलोकेशन था, ये सेट हो गया। अब 3 दिन होने की वजह से इतना अपने को जोर लगाना पड़ गया। नहीं तो ये हल्का सा इशारा इसको मूवमेंट देके बिठा देते। अगर ये लेटेस्ट में होता ताजा, तो ताजे के अंदर हम लोग इतनी ताकत नहीं लगाते हैं। बस हो गया भैया, हो गया। तो वैसे ताजे के अंदर हो जाता है। बस हो गया। कितना आवाज आई? ये चीज थी। ये ताजा ताजा इतनी मेहनत नहीं लगती है, बहुत इजी है। हल्का सा हाथ मूवमेंट देके इसको यूं टंगा दे देती, ये हाथ बॉल बाहर आ जाती है। बस हो गया बस छोटू जी हो गया बस हो गया वैसा। तो आप बड़े बाने बड़ा जाओगी दौलतपुरा। अरे यार दौलतपुर बोले तो गाँव के अंदर। अपने दोस्त है, दुकान है, उनकी दुकान है, हमारी दुकान का डाली। अच्छा अच्छा 7,000 में निकल गया तो मैं कि टूट ले जा, बिलोड़ में ले जा, टूट ले जा। बिलवाड़ जा रहे हैं नरेश को। हाँ पोरवा है डॉक्टर, बहुत बढ़िया पोरवा जी। बस बैठो, आ जाओ बैठ जाओ। हां रेडी कर नहीं बढ़िया बोरवाल साहब भी बहुत बेस्ट है। बाकी होगी सेट, हो गया वो। ये देखो फटा देखो आप लोग। हाँ अभी आपका एक एक्सरे करवाएंगे, उस एक्सरे के अंदर अभी जैसे ये जो चीज आपको निकली है, जो अभी आप सेटलमेंट हुए, अभी और आपको सेटलमेंट संतुष्ट करेंगे। अभी इसी के अंदर जैसे ये चीज जो निकली हुई है, अब एक एक्सरे करवा के आपको इमीडिएट वापस आना है, तो उसके अंदर ये हड्डी बैठी हुई आपको 100% श्योरिटी मिलेगी। उसी चीज को प्रूफ देने के लिए आपको जो खिंचवाया था, प्रेशर दिया था, वो आपको खुद को महसूस इसलिए करवाया जाता है। बस ये जो उधर मुझे फटे ना, बस ये हड्डी अब देखो हाथ लगा के देखो, पहले कितना हाथ अंदर जा रहा था। आराम से आप लोग चेक करो, बिल्कुल संतुष्ट है। अब तो जान ही भाई साहब बोले मैं करना हूँ। हाँ भाई साहब आदेश, आपको आदेश सर आका पे वो ढीला मुंह निकले साहब हो गए अपना शरीर। हाँ बिल्कुल बस कट बोले गैस है आपके भी, गैस काट देना और 2 मिनट के अंदर अच्छी गैस बनती है। पहले इस केस पे ध्यान देते हैं, उसके बाद आपका केस देखेंगे। हाँ अब आप ऊपर आ जाओ जरा। अब आप एक आर्म्स को स्लिंग जो है वो है, और
बस हो गया, बस बस बस, बढ़िया। हल्का शरीर के साथ बढ़िया। बैठो बैठो बैठो, नहीं अब नहीं जाएगा, बस पकड़ के, ऐसे पकड़ के पास को, हाँ जी बहुत बढ़िया, लगाओ लगाओ, लाओ।